तू आना। कुछ हो भाई बरोबर सांगत पानी के लिए किधर है?
करावे। जरा बैठे हाजिर बोले सुभान अल्लाह, बोले सुभान अल्लाह। नाल अपने उड़ा ले जा मेरे अथरू हवाए ने, नाल अपने उड़ा ले जा मेरे अथरू हवाए ने, सरकार नो रोके सानू होर तड़पा, सरकार नो रोके सानू होर तड़पा। किबला शाह साहब तशरीफ फरमाए, कारी साहब तशरीफ फरमाए, उलमाए किराम तशरीफ फरमाए। जो पेश कर रहा हूँ, दीवाना लिखता है, कहता है जन्नत की भी ये ख्वाहिश मौलाए तमन्ना है, जन्नत की ये ख्वाहिश मौलाए तमन्ना की तमन्ना सरकार दे कदमां विच मेरी जान निकल जाए, सरकार दे कदमां विच मेरी जान निकल जाए। बोले सुभान अल्लाह। एक और दीवाना फिर एक और बात कहता है, क्या कहते हो, बड़ी बसरत गई, बड़ी बसरत गई, मर जावा तेने नाम दाम पाल के मत सोना, जिससे दसे मर जावा दूरियां दाम मल बनवा दे, इंज में चिता मर जावा होवे वक्त अखीर ते मुख तेरा सोना वेखदा वेखदा मर जावा ते की आखा सरकार ते कदमां विच मेरी जान निकल जाए। बोलेंगे सुभान अल्लाह, ये कहना पड़ेगा, बोले सुभान अल्लाह। आज कुछ बदबख्त कहते हैं कि हुजूर माज़ल हम जैसे हैं। हजरत ज़ोहरी साहब ने शेर लिखा, क्या कहते हैं कौन नमो समझावे कैण अपने जिया समझावे कैण पड़ जया जिदी कालियां जुल्फां दे रब आप कसम खावे, जिदी कालियां जुल्फां दे रब आप कसम खावे। नाराए रिसालत, नाराए रिसालत। और ज़ोहरी साहब मुक्ता लिखते हैं, क्या कहते हैं शाह साहब, जन्नत च मजा आवे सरकार के फरमावन, जन्नत च मजा आवे सरकार के फरमावन की ले आओ ज़हूरी नो
ਇੱਕ ਨਾਤ ਸੁਣਾ ਜਾਵੇ ਆਓ ਜ਼ਹੂਰੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨਾਤ ਸੁਣਾ ਜਾਵੇ महबूब दी फर्जी गल लावे ठुकरावे बाप मरे सिर नंगा होना ते वीर मरण कंड खाली मामा बाज मोहम्मद बख्शा कौन करे लाली दे उस दिन ईद मुबारक होगी जिस दिन तेरे मिलांगे ਹੁਣ ਥੱਲੇ ਲਾ ਪਰ ਮਾਰਦਾ ਲੈ ਮਾਰ ਸਹੀ ਸਾਫ ਕਰਨਾ ਦੇਖ ਕਿ ਵਿੱਚ ਤੇਲ ਹੁੰਦੀ ਆ
ਨੀਚੇ ਨਾਲ ਦਬਾ ਸਕਦੇ ਸੀ ਓਏ ਹੋ ਸਹੀ ਦਬਾ ਅੱਛਾ